हेलो। नमस्ते भाई साहब। मुझे कुछ दिन पहले ही खांसी की और गला खराब की और थोड़ी सांस लेने में दिक्कत हो गई थी, काफ़ी बलगम थी। तो फिर मैंने गोविंद भाई से बात की। तो गोविंद भाई जी ने मुझे एक काढ़ा पीने के लिए बोला, जिसमें अजवाइन, काली मिर्च और अपनी दालचीनी, मुनक्का, एक लहसुन थोड़े से पानी में डालकर लेने के लिए बोला। सुबह शाम मैंने 3 दिन पिया, उसके बाद मेरी प्रॉब्लम भी ठीक हो गई, गला भी ठीक हो गया मेरा, और मेरी खांसी और बलगम भी कम हो गई। तो बहुत इफ़ेक्ट रहा, मुझे सांस लेने में जो दिक्कत आ रही थी वो भी कम हो गई है। सो मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ भाई साहब जी का।